एक बिल्ली का बच्चा एक कार देखता है। उसको वो कार बहुत पसंद आता है। वो अपने अम्मी से पैसे मांगता है, लेकिन उसके अम्मी के पास उतना पैसा नहीं था। बिल्ला रोने लगता और जिद करता है। उसको देख अम्मी बोली, मैं तुमको कार दिलाऊंगी, रो मत। बिल्ली घर घर काम करने लगी। काम करके उसको कुछ पैसे मिले, लेकिन वो कम। वो और काम करती रही सबके घरों में। अपने बच्चे के खुशी के लिए कुछ भी करने को तैयार थी। मजदूरी भी करने लगी। फिर एक दिन सीढ़ी से उतरते टाइम वो गिर जाती है। उसको बहुत सारी चोट आती है। उसको हॉस्पिटल लेके जाते हैं सब। बच्चे को कुछ पता नहीं था। अचानक से उसके घर आई डॉक्टर, बोली तुम्हारी अम्मी अब इस दुनिया में नहीं रही। बच्चा सुनते ही भागा। उसने देखा कि अम्मी ने वो कार ले ली थी मेरे लिए। उसको अपनी अम्मी की बहुत याद आती है और रोने लगता है। अम्मी के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों।